हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर केतन शाह अहमदाबाद गुजरात से। आज मैं बात करूंगा अस्थमा पार्ट टू पे। ऑलरेडी मैंने एक वीडियो अस्थमा पे बना दिया है और आज उसमें और कुछ मेडिसिन और कुछ मोडालिटी वगैरह ऐड करूंगा ताकि अस्थमा की बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन आपको मिले। तो आइए शुरू करते हैं। अस्थमा पार्ट टू। अस्थमा पार्ट टू, ये जो स्लाइड है ऑलरेडी अस्थमा पार्ट वन में है कि किस वजह से, क्या ट्रिगरिंग फैक्टर है, क्यों अस्थमा, क्या अटैक आने की संभावना है। तो एलर्जी मेन तो कॉज है, एलर्जी है, चाहे वो पोलन की हो या कुछ इंसेक्ट की हो, केमिकल्स की हो, ठंडी हवा हो, डस्ट की हो या पॉल्यूशन की वजह से हो या स्ट्रॉन्ग स्मेल की वजह से हो, पेट से कोई आपको एलर्जी मिले, तो मेन कॉज है वो एलर्जी, जिसकी वजह से अस्थमा के अटैक आने के चांसेस रहते हैं। किस तरह से होता है, अगर आप सपोज हम ट्रिगरिंग फैक्टर्स डस्ट को एग्जांपल लिया, तो अगर आप जब भी डस्ट को एक्सपोज होते हो तो उसकी वजह से जो आपके लंग्स में एयरवेज है वहां एक म्यूकस सिक्रेट होके वहां कलेक्ट हो जाता है और उसकी वजह से आपको यहाँ एयरवेज में टाइटनेस फीलिंग आती है और उसी की वजह से आपको खांसी आएगी, सांस लोगे तो आवाज आएगी, सांस पूरा नहीं ले पाओगे और एक चेस्ट में टाइटनेस फीलिंग आएगी। तो ये सब अस्थमा के सिम्टम्स है। तो कोई भी ट्रिगरिंग फैक्टर को एक्सपोज होने की वजह से अस्थमा के सिम्टम्स आपको आ सकते हैं। अब होम्योपैथिक में बहुत अच्छी दवाइयां है, ट्रीटमेंट बहुत अच्छी है। तो हम किस तरह से ट्रीटमेंट करते हैं कि अगर आपको अभी एक्यूट अटैक है, अभी ही आपको अस्थमा का अटैक आ रहा है, तो उसके लिए दवाई देंगे। और जब आपको अस्थमा का अटैक नहीं है तब हम क्या करेंगे कि आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए हम एक पूरी आपकी हिस्ट्री लेके, जिसको हम कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन बोलते हैं, वो आपको प्रिस्क्राइब करेंगे ताकि आपकी इम्यूनिटी बढ़ने से आपको अस्थमा होने के चांसेस काफी कम हो जाते हैं, चाहे भी आप ट्रिगरिंग फैक्टर को एक्सपोज करो तब। लास्ट टाइम मैंने अस्थमा पार्ट वन में जो मेडिसिन डिस्कस किया था, इसका ये लिस्ट है। आर्सेनिक किया था, एंटमटाट किया था, ब्लाटा ओरिएंटालिस किया था, इपिका, पोथोस, ग्रिंडेलिया, ये सारी मेडिसिन के बारे में हमने बात की थी। अब कुछ नई मेडिसिन मैं डिस्कस करने जा रहा हूं। नेट्रम आर्स, तो जो खान में काम करते हैं, माइंस में काम करते हैं, खास करके कोयले की खान में, और उसकी वजह से कोल्ड डस्ट उनके सांस में जाता है और उसकी वजह से अस्थमा होता है, पानी निकलता है, नाक में चौक फीलिंग आता है और नाक में क्रश फीलिंग आता है। तो खास करके ये बहुत अच्छी दवाई है जो खान में काम करते हैं उनको जब अस्थमा होता है तब। नेट्रम सल्फ, नेट्रम सल्फ भी बहुत अच्छी दवाई, खास करके नेट्रम सल्फ एंड डल्का मारा। ये मैं जब ह्यूमिड वेदर, मतलब डैम्प वेदर, भेज वाली हवा हो और मॉनसून की सीजन में, या जब कोई दरिया किनारे के पास रहते हो और आपके एटमोस्फियर क्या बोलते हैं कि एक भेज वाला हो और आपको अस्थमा हो, तब नेट्रम सल्फ एंड डल्का मारा हम सोच सकते हैं। और थोड़ी भी कोल्ड हवा लगे या तो आप कुछ काम करते करते थक गए हो और उसकी वजह से अस्थमा आए, तो नेट्रम सल्फ मेडिसिन है। नेट्रम सल्फ बच्चों की बहुत अच्छी मेडिसिन है। इट इज वेरी गुड रेमेडी फॉर चिल्ड्रन अस्थमा। और उसमें क्या होता है, सुबह 4 से 5 बजे एक बच्चों में आवाज आना शुरू हो जाएगा, रैटलिंग साउंड जिसको बोलते हैं, और खांसते खांसते बच्चा अपना चेस्ट को भी होल्ड कर देगा। तो बच्चों की अस्थमा में नेट्रम सल्फ और दूसरा डैम्प वेदर में बहुत अच्छी दवाई है। और एक मेडिसिन है काली कार। अगर आपको पास्ट में न्यूमोनिया हो गया है और न्यूमोनिया की कुछ इफेक्ट आपकी बॉडी पे रह गई है, आपको लगेगा कि न्यूमोनिया हुआ है तब से मुझे ये सारे प्रॉब्लम शुरू हुए हैं, तब आप काली काप सोच सकते हैं। उसमें क्या होता है कि सुबह 2 से 3 बजे, ये इसका मोडालिटी है। काली काप का अटैक यूजुअली सुबह 2 से 3 में आता है। पेशेंट सोया होगा और 2 बजे अचानक उसको सांस फूलना शुरू होगा, तो पेशेंट क्या करेगा, अगर आगे झुक गया आर्सेनिक की तरह, या तो रॉकिंग पोजीशन, इस तरह से अगर वो करेगा, रॉकिंग पोजीशन में पेशेंट को आराम लगेगा अस्थमा में और उसको चेस्ट में दर्द होगा। और काली काप का अस्थमा विंटर में बढ़ता है और गर्म रूम में, वार्म वेदर में अच्छा रहता है। काली काप आपको पता है कि फीमेल मेडिसिन है, जो डिलीवरी के बाद अगर बैकएक रहा या तो वीकनेस रही और ये पेशेंट को पसीना ज्यादा आता है, तो इस तरह से काली काप बहुत अच्छी दवाई है।
खास करके न्यूमोनिया के बाद या डिलीवरी के बाद सारे प्रॉब्लम जब आते हैं, इसके लिए पल्सिटिला ये भी एक फीमेल रेमेडी है, हम बहुत अच्छे से उसको यूज करते हैं। तो उसमें क्या होता है, पेशेंट जब सो जाता है लेफ्ट साइड पे, तब उसको प्रॉब्लम होता है, बंद रूम में प्रॉब्लम होता है। पल्सिटिला पेशेंट क्या बोलेगा कि वार्म रूम है, बहुत लोग बैठे हैं, क्राउडेड है, तो मुझे सफोकेशन फील होता है, मुझे खुली हवा में जाने का मन होता है। और ये पेशेंट को सुबह में कफ निकलेगा, मतलब येलोइश ग्रीनिश कफ निकलेगा, लेकिन तकलीफ क्या कब होगी, शाम को उसको ड्राई कफ होगा, रात को ड्राई कफ होगा, और जैसे ही पेशेंट सोने जाएगा उसको प्रॉब्लम हो जाएगा, उसको बैठ जाना पड़ेगा बेड में, और खांसी इतनी आएगी कि पेशेंट को यूरिन हो जाएगी। और हमें पल्सिटिला के मेंटल सिम्टम्स हमें पता ही है कि पेशेंट बहुत चेंजेबल मूड है, बहुत सेंसिटिव पेशेंट है, बात बात पे रोना आता है, बहुत उसको डर भी लगता है। तो ये सारे सिम्टम्स जब मिलते हैं तो पल्सिटिला हम सोच सकते हैं। सेनेगा, हमने लास्ट वीडियो में एक एंटम टैक डिस्कस किया था, जिसमें चेस्ट में कंजेशन हो जाता है, कफ भर जाता है, और कफ बाहर नहीं निकल पाता है। पेशेंट को ऐसा लगता है बहुत कफ जमा है, लेकिन मैं अपना कफ बाहर नहीं निकाल सकता हूं, और उसकी वजह से अगर डॉक्टर उसको ऑस्कल्टेट करेगा तो भी उसको आवाज सुनाई देगा। तो रैटलिंग इन द चेस्ट एंड जो कफ निकलेगा, वो खास करके ओल्ड पीपल में जब इस तरह का कफ जमा हो तो सेनेगा मेडिसिन आप सोच सकते हैं। और उसका जो म्यूकस निकलता है वो व्हाइट ऑफ एग जैसा निकलता है। तो ओल्ड पीपल में जैसे नेट्रम सल्फ बच्चों के अस्थमा में, ऐसे ही सेनेगा ओल्ड पीपल के अस्थमा में बहुत अच्छे से यूज होने वाली मेडिसिन है। मेडोरिनम एक नोजोड है जो गोनोरिया के इसमें से डिस्चार्ज में से बनती है दवाई है। उसमें पेशेंट को स्पाज्म आएगा और इतना लगेगा कि यहां चौक हो गया है, और उसकी वजह से वो हवा नहीं ले पा रहा है। लेकिन मेडोरिनम पेशेंट को अच्छा कैसे लगता है, बहुत कम मेडिसिन है होम्योपैथिक में कि पेशेंट जब फेस पे सो जाता है, नी चेस्ट एल्बो, आप बोरिक रेपर्टरी में देखोगे तो इन नी चेस्ट पोजीशन कैसे, मैं बताता हूं, इस तरह से पेशेंट सोएगा और उसकी टंग बाहर निकलेगी तो पेशेंट को अच्छा लगेगा। कई बार क्या होता है कि पेशेंट को स्किन प्रॉब्लम है, जब स्किन प्रॉब्लम को सप्रेस करता है तब उसको अस्थमा का अटैक आता है, और जब अस्थमा की ट्रीटमेंट करता है तो स्किन डिजीज बाहर उभर के आता है। इसलिए मैं मेरे पेशेंट को बोलता हूं कि स्किन जो डिजीज है, एक्जिमा है या दूसरे प्रॉब्लम, वो बॉडी के बाहर के पार्ट में है, उसको आप सप्रेस मत करो। सप्रेस करोगे तो क्या होगा, यहां से तो डिजीज चला जाएगा, लेकिन वो बॉडी में कहीं और पार्ट पे जाके दूसरे रूप से आपको बाहर आएगा। हो सकता है कि अस्थमा के रूप में या कोई एलर्जी के रूप में भी आपको दिखाई देगा। तो इस तरह की जब पोजीशन हो, सिम्टम्स हो, तब सल्फर, कैलेडियम, मेजेरियम, रशटॉक्स ये दवाइयां हम सोच सकते हैं। और मेरे पास ऐसे पेशेंट आया था कि उसको हाइव्स मतलब अर्टिकेरिया, जो स्किन की एलर्जी होती है, अर्टिकेरिया निकलता है, उसी वक्त उसको अस्थमा का प्रॉब्लम अटैक आता है, दोनों साथ साथ में होता है। तब आप एपिस और पल्सिटिला मेडिसिन सोच सकते हैं। कुछ पेशेंट ऐसा बोलते हैं जब साहब हम सेक्स करते हैं तब मेरा अस्थमा का अटैक आता है, या तो उस वक्त अस्थमा बढ़ जाता है। तो एम्ब्राग्रेशिया, असाफोइटिडा एंड कालीवीज, ये 3 मेडिसिन है फाटक रेपर्टरी में। और पेशेंट बोलते हैं साहब मुझे अस्थमा का अटैक हो, लेकिन मुझे अगर डकार आ गया तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो कार्बोवेज और नक्सोमिका, आपको पता है दोनों पेट पे गैस पे इफेक्ट करने वाली दवाई है। तो गैस निकल जाने से, डकार आने के वजह से अस्थमा में आराम आ जाए तो आप ये 2 दवाई सोच सकते हैं। कई बार क्या होता है कि जो लोग सीशोर पे आते हैं, जो सेलर्स है, वो लोग दरिया में जाते हैं तब तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन जैसे ही वो किनारे पे आएंगे और उनको उसी वक्त ही अस्थमा का अटैक शुरू हो जाता है। तो ब्रोमियम और काली ब्रोम ये 2 मेडिसिन है। और बहुत होम्योपैथिक बहुत अच्छा साइंस है, मतलब उसमें अस्थमा की दवाई नहीं है, ये सारे सिम्टम्स पर से हम उसको प्रिस्क्राइब करते हैं। तो जब फुल मून है, पूनम की रात है, तब अगर आपको अस्थमा का अटैक आता है, बाकी के दिनों में नहीं आता है, लेकिन जैसा ही फुल मून होगा अस्थमा का अटैक आएगा। तो कैलकेरिया एंड स्पोंजिया ये 2 मेडिसिन है, कैलकेरिया कार्ब एंड स्पोंजिया। और मोस्टली ये अस्थमा का प्रॉब्लम विंटर में ही बढ़ जाता है। तो जब
विंटर में अस्थमा के प्रॉब्लम बढ़ जाए तो कार्बोवेज, काली बीज, नेट्रमोर, नक्सवामिका एंड फेलेड्रिनम करके मेडिसिन है। लेकिन ऐसा नहीं है, कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं कि जिनको विंटर में प्रॉब्लम नहीं होता है, समर में प्रॉब्लम होता है। उसी वक्त आर्जेंटम, नाइट्रिकम और सिफिलिनम मेडिसिन सोच सकते हैं। कई बार क्या होता है, पीरियड्स नहीं आया, पीरियड्स एब्सेंट रहे, डिलेड हो गए और उसी वक्त अस्थमा का अटैक आया, तो स्पोंजिया नाम की मेडिसिन सोच सकते हैं। और जब फॉगी वेदर है, हमारे गुजरात में तो इतना फॉगी वेदर नहीं होता है, लेकिन दिल्ली वगैरह में बहुत फोग हो जाता है, उसी वजह से अगर अस्थमा का अटैक हो तो हाइपरिकम नाम की दवाई हम सोच सकते हैं। तो ये सारी मेडिसिन थी, बहुत सारा मैंने मोडालिटी वगैरह भी डिस्क्राइब किया, कुछ मेडिसिन भी डिस्क्राइब की, हमने डिस्कस किया। तो किस तरह से मैं इसमें पेशेंट को दवाई देता हूं, तो यूजुअली जब अटैक हो तब आप 30 में, या तो कुछ मेडिसिन ऐसी है कि जो मदर टिंचर फॉर्म में आप दिन में 3-4 बार दे सकते हो। उसमें फ्रीक्वेंट रिपीटेशन करना जरूरी है। और मैं जो दवाई देता हूं, मैं क्या करता हूं कि 100 ml पानी में पेशेंट को बोलता हूं आप 10 गोली घोल दो, और जो पानी तैयार हो उसमें से हर 2 घंटे पे आप एक एक चम्मच पानी देते रहिए। तो अस्थमा में बहुत अच्छा होम्योपैथी वर्क करती है, लेकिन पेशेंस रखना पड़ेगा। आप बहुत इनहेलर लेना लगोगे या तो एंटी एलर्जिक मेडिसिन लोगे, उससे तो अच्छा है कि आप होम्योपैथिक मेडिसिन लेके आपकी इम्यूनिटी बढ़ाओ, ताकि जो भी आप एलर्जी है उसके सामने आप फाइट कर पाओ और एलर्जी की इफेक्ट आप पर बॉडी पे नहीं हो। अगर होगा तो भी बहुत माइल्ड अटैक आके चला जाएगा। तो मैं सजेस्ट करता हूं 2 चीजें, कि स्किन डिजीज को सप्रेस नहीं करो, लंबा एलर्जिक मेडिसिन नहीं लो, आप देख लो कि आपको किस वजह से, आपका ट्रिगरिंग फैक्टर क्या है, उस तरह हिसाब से उससे दूर रहना ट्राई करो। और थोड़ा पेशेंटली होम्योपैथिक दवाई दो, एक्यूट अटैक हो तब भी और अटैक नहीं हो तो भी, इम्यूनिटी के लिए। तो अस्थमा में बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आशा रखता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक यू वेरी मच।